أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي محترم معزز علماء اکرام حفاظ اکرام اور اس وقت وقت کی قربانی دے کر آنے والے بزرگان دین نوجوانان اسلام، جیسے آپ کو معلوم ہے ایک مختصر سا درس بعد نماز مغرب تا عشاء رکھا گیا ہے اور اس میں دو لوگوں کو رکھا گیا ہے، ایک شیخ ابو رضوان محمدی صاحب اور ایک مجھے رکھا گیا ہے۔ اپنے بارے میں ایک میں اصلاح کر لوں، دو مرتبہ میرا نام لیا گیا اور مجھے استاد کلیت الحدیث کہا گیا، میں نہیں ہوں، ٹھیک ہے، میں کلیت الحدیث کا استاد نہیں ہوں، غلط فہمی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے حسن زن کو باقی رکھے، اس لائق اللہ مجھے بنائے، ٹھیک ہے، انہوں نے بڑا اچھا حسن زن میرے بارے میں رکھا ہے، ایک دائی ہوں بس، اس سے بڑھ کر اور کوئی میری حیثیت نہیں ہے، اللہ اسے قبول فرمائے۔ دین اسلام پر ثابت قدمی، اس موضوع پر کچھ باتیں مجھے آپ کے سامنے بولنی ہیں۔ اس کے لیے میں نے قرآن مجید کی ایک آیت پڑھی ہے، سورہ العنکبوت کی پہلی آیت ہے، الف لام میم، اس کا ترجمہ اللہ بہتر جانتا ہے۔ احسب الناس، کیا سمجھا ہے لوگوں نے، ان یترکو ان یقولو آمنا، کہ انہیں چھوڑ دیا جائے گا ایمان لانے کے بعد، مومن ہونے کے بعد لوگوں کو ایسے ہی چھوڑ دیا جائے گا، لوگ ایسا سمجھتے ہیں۔ ایوں ترکو ایں یقولو آمنا وہم لا یفتنون، اور انہیں آزمایا نہیں جائے گا، انہیں فتنے میں نہیں مبتلا کیا جائے گا۔ ولقد فتن الذین من قبلہم، یقیناً اس سے پہلے بھی ہم نے آزمایا ہے، یہ پہلی بار نہیں ہو رہا ہے، یہ اس امت کے ساتھ نہیں ہو رہا ہے، پہلی امتوں کے ساتھ بھی ہوا ہے۔ وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ، اور یہ آزمائش سے فائدہ کیا ہوتا ہے، اللہ جان لیتا ہے کہ سچا مسلمان کون سا ہے اور جھوٹا مسلمان کون سا ہے۔ سبحان اللہ، فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ، یقیناً اللہ جان لے گا، کس کو جان لے گا، الذین صدقوا، سچے کون ہیں اور جھوٹا کون ہے، صرف نام کا مسلمان کون ہے، اور پریشانیوں میں فتنوں میں حالات خراب ہونے کے باوجود بھی کون ڈٹا رہتا ہے اسلام کے اوپر، یہ اللہ معلوم کرتا ہے آزمائش کے ذریعے۔ یہ قرآن مجید کی دو آیتیں ہیں سورہ العنکبوت کی۔ عربی زبان میں علماء اکرام نے ایک لفظ لکھا ہے، ہذہ سنۃ ربانیہ، یہ ربانی سنت ہے، اللہ کی سنت ہے، یہ اللہ کا قانون ہے، اللہ کا دستور ہے، اللہ آزماتا ضرور ہے مسلمان کو، یہ اللہ کا قانون ہے، آپ اگر مسلمان ہیں تو مان کے چلیے آپ کو آزمایا جائے گا، آپ اگر مومن ہیں اور یہ سوچتے ہیں کہ زندگی جنت بن جائے تو پھر آپ کی سوچ غلط ہے، آپ مسلمان ہیں تو آزمایا ضرور جائے گا، قرآن یہی کہتا ہے، بغیر آزمائش کے بغیر امتحان کے، معمولی اسکول میں کالج میں فیصلہ نہیں ہوتا کون اچھا پڑھ رہا ہے کون فیل ہونے والا ہے، یہ تو زندگی جنت اور جہنم کا امتحان ہے، اس میں کیسے فیصلہ ہوگا، یہ فیصلہ تو اللہ کی آزمائش کے بعد ہی ہوتا ہے کہ کون ڈٹا رہتا ہے فتنوں کے دور میں، حالات بد سے بدتر ہونے شروع ہوتے ہیں، ان حالتوں میں کون دین پر ثابت قدم رہتا ہے اور کون ہتھیار ڈال دیتا ہے، کون جھک جاتا ہے، کون کفر کے لیے اپنے آپ کو سلنڈر کر دیتا ہے، اللہ کی آزمائش، اللہ آزمائے گا ضرور۔
دوسرا فتنے کے بارے میں قرآن مجید نے جو لفظ استعمال کیا بڑا لفظ ہے وہ وَالْفِتْنَةُ أَشَدُّ مِنَ الْقَتْلِ وَالْفِتْنَةُ أَكْبَرُ مِنَ الْقَتْلِ ایک جگہ پر ہے کہ یہ قتل سے بڑا ہے اور ایک جگہ پر اشد سخت ہے قتل سے زیادہ سخت ہے فتنہ اور ایک جگہ پر قتل سے بھی بڑا ہے سبحان اللہ ایک جگہ قرآن مجید میں اللہ نے یہ بھی کہا ہے وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً بچو اس فتنے سے جو صرف گنہگاروں کو اس فتنے کا اثر نہیں پہنچے گا گنہگاروں کے ساتھ ساتھ نیک لوگ بھی اس فتنے کی آڑ میں اس کی زد میں آ جائیں گے قرآن میں یہ بھی ہے کیا ہے قرآن میں قرآن میں کیا ہے صرف گنہگاروں کو فتنے کا اثر نہیں پہنچے گا فتنے کی زد میں اس کی آڑ میں اس کے اثر میں نیک متقی توحید والا بھی آ جائے گا وَاتَّقُوا فِتْنَةَ اللَّهِ تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةَ وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ اللہ کی آیت ہے بچو اس فتنے سے ایسا فتنہ لا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةَ جو خاص کر ظالموں کو ہی نہیں پہنچے گا ظالموں کے ساتھ ساتھ نیک لوگ بھی اس کی آڑ میں آ جائیں گے وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ جان لو اللہ سخت سزا دینے والا ہے سبحان اللہ معزز نوجوان ساتھیوں میرے بھائیوں جہاں تک میری آواز جا رہی ہے سننے والے میرے ساتھیوں جو دور جس دور سے ہم گزر رہے ہیں یقیناً یہ دور فتنوں کا دور ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے آج اگر کوئی شک کرتا ہے تو اس سے بڑا بیوقوف دنیا میں نہیں ہے ہر گزرنے والا دن ہر گزرنے والا مہینہ ہر گزرنے والا سال اور ہر پانچ سال ٹھیک ہے ہر گزرنے والے پانچ سال ہمیں اور فتنے کی طرف لے کر جا رہے ہیں اور فتنے کی طرف لے کر جا رہے ہیں ہمارے بچپن میں جو ہم نے نہیں دیکھا آپ دیکھ رہے ہیں ہمارے بزرگوں نے بڑے والدین نے سرپرست نے ان کے زمانے میں جو نہیں دیکھا وہ آپ دیکھ رہے ہیں آج ماڈرن طریقہ یہ ہے جتنا زیادہ فحاش آدمی ہو جائے بے پردہ لڑکیاں ہو جائیں وہ ماڈرن طریقہ ہے افسوس کیا ہے آج پردہ فتنہ ہے اور ننگاپن جو ہے یہ فتنہ نہیں ہے جس دور میں میں اور آپ یہ درس میں دے رہا ہوں آپ بیٹھ کے سن رہے ہیں یہاں پردے پہ پابندی ہے اور بے پردگی دنیا کے لیے اچھا ہے اس دور میں ہم بیٹھے ہیں اس دور میں ہم جی رہے ہیں ادھر ادھر کی باتیں نہیں ہر طریقے سے مسلمان کو تنگ کیا جا رہا ہے ہر طریقے سے ہمیں جو ہے سمیٹا جا رہا ہے مجبور کیا جا رہا ہے اللہ کے رسول نے کہا پہلے کہہ دیا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے انہوں نے پوچھا کون ہے بھی تم میں سے جو فتنوں کی حدیث کو یاد رکھا ہے الفاظ ایسے ہیں ایکم یحفظ قول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی الفتنہ کون ہے تم میں صحابہ سے حضرت عمر پوچھ رہے ہیں تم میں کون ہے جسے فتنے کی حدیث یاد ہے کیسا لفظ ہے تم میں کون ہے جسے اس سے کیا معلوم ہوتا ہے احادیث یاد کریں سبحان اللہ احادیث یاد کریں کون ہے تم میں جو فتنے کی حدیث کو یاد رکھا ہے قال حذیفہ انا حضرت حذیفہ نے کہا مجھے یاد ہے انا احفظ مجھے معلوم ہے قال حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا جواب سنیے ہاتی انکا لجریئن سبحان اللہ تم پیش کرو تم لائق ہو تمہیں ہی وہ حدیثیں معلوم ہیں سبحان اللہ کون ہے حضرت حذیفہ کون ہے حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ حضرت عمر اگر ان سے یہ کہتے ہیں ہاتی انکا لجری آپ وہ حدیث کو پیش کرو آپ ہی لائق ہو وہ حدیث پیش کرنے کے سبحان اللہ کون ہے حضرت حذیفہ جی سر رسول عربی میں استعمال کی یہ ان کا لقب ہے ایک ایک صحابی کا ایک ایک لقب ہے اس میں وہ آگے تھے اس چیز میں وہ آگے تھے حبر الامہ کس کا لقب ہے اس امت کا عالم کون ہے کس کو دیا گیا لقب یہ امین الامہ کون ہے ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ عنہ حبر امہ کون ہے صحابہ میں سب سے بڑے عالم کون ہے جی بولے بولے عبداللہ تک جا رہے ہیں آگے چلو نا بڑے بہت عبداللہ تھے نبی کے زمانے نا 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 نا
इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हु, अब्दुल्ला बिन अब्बास, हिब्रुल उम्मा कहते हैं इनको, हमामतुल हरम भी कहते हैं इनको, क्या बोलते हैं, हरम का कबूतर। इब्ने अब्बास का एक नाम यह भी है, हमामतुल हरम। कभी भी हरम के अंदर रहते थे मक्के में, कभी भी कबूतर जैसे अतराफ में रहता है, हमेशा हरम में रहते। इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा हिब्रुल उम्मा, और ये सिर रसूल, राजदार रसूल सल्लल्लाहु, वो बातें जो नबी ने इनको बताई, अबू बकर को भी नहीं बताई, अल्लाह अकबर, वो बातें जो रसूलुल्लाह ने हजरत हुदैफा को बताई, अल्लाह के रसूल सल्लम ने वो बातें अबू बकर और उमर को भी नहीं बताई। हातील इन्नका लजरी, वो हदीस पेश करो भाई, आप लायक हो हदीस पेश करने के। قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, अब हदीस बयान कर रहे हैं हजरत हुज़ैफा रजी अल्लाह अन, अल्लाह के रसूल ने कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फितनतुर रजुल फी अहलीही व मालीही व जारीही। याद रखो, अमल भी करो इस पर इंशाअल्लाह। आदमी का फितना उसके घर में, घर वालों के साथ फितना होता है, मियां बीवी के रिश्ते बराबर चलते नहीं, कभी शौहर बीवी को कुछ बोल देता है, कभी बच्चों के बारे में, होता नहीं होता है, होता नहीं होता है। हुज़ैफा कहते हैं घर में जो फितने होते हैं, माल के मसले में भी फितना होता है, वो फितना, वो जारी ही, पड़ोसी के साथ कभी कुछ आगे पीछे हो जाता है, ये जो फितने होते हैं। कितनी बातें कही उन्होंने, क्या क्या कहा, घर में होता है, अहलो आयाल के अंदर होता है, माल के मसले में होता है, पड़ोसी के साथ होता है। तो कफ्फिरुहा अस्सलातु वस्सदकतु वलअम्रु बिलमारूफ वन्नहयु अनिल मुनकर, तीन चीजें करते रहो, ये मिटते चले जाएंगे। अगर कुछ गड़बड़ियां हो रही हैं घर में, पड़ोसी के साथ, सुभान अल्लाह, माल के मसले में, तीन बातें हैं जिंदगी में, वो बातें इसे मिटाती चली जाएंगी, ये चीजें साफ होती चली जाएंगी। कितनी चीजें, तो कफ्फिरुहा, उसको मिटा देती हैं, क्या लफ्ज है, सुभान अल्लाह, उसको मिटाती हैं। तो कफ्फिरुहा अस्सला, सबसे पहले क्या चीज, क्या मिटाती है उसको, नमाज मिटा देती है, सुभान अल्लाह। घर में कुछ गड़बड़ी हो रही है, माशाल्लाह, ऐसे भी औरतों को देखा गया है, शौहर और मियां बीवी के बीच में झगड़ा हो रहा है, वजू बना के नमाज को खड़ी हो जाती है, क्या करेगा, कितना भी जालिम हो गाली तो नहीं देगा उस वक्त, सबर करके, कंट्रोल करके, दो रकत फिर दो रकत को खड़ी हो जाती है, सुभान अल्लाह। कितना अच्छा तरीका है, कितना अच्छा तरीका है कि बहस करने से बेहतर है, बात का पतंगड़ बनाने से बेहतर है, इस वक्त वजू बना के मैं नमाज में खड़ी हो जाऊं। कितना भी बड़ा जालिम हो, वो नमाज का तो एहतराम करता है जी, ऐसा भी करती है, देखा है मैंने, सुभान अल्लाह। क्योंकि वो वक्त टल जाए तो कभी कभी तलाक टल जाती है, वो वक्त निकल जाए, गुस्से का वो टाइम चला जाए, वो वक्त निकल जाए तो कभी कभी रिश्ते बच जाते हैं, सुभान अल्लाह। नमाज उसे धो देती है, सदका उसे मिटाता है। दूसरा क्या कहा, सदका, कितना करना सदका, एक लाख रुपए रहे तो करना नहीं, कितना करना, कितना करना सदका, नबी ने क्या मिसाल दी, आप मत दो मिसाल, नबी की मिसाल दो, कितना सदका करना है, कितना, खजूर भी गलत बोलते हैं आप लोग, रसूलुल्लाह का लफ्ज क्या है, वलो बिशक तमर, ये रसूल का लफ्ज है, वलो बिशक तमर, खजूर का एक टुकड़ा, अल्लाहु अकबर, खजूर नहीं, अरे मेरे भाई सारा खजूर भी नहीं, नबी कह रहे हैं उसके कई टुकड़े बनाओ खजूर के, उसमें से एक टुकड़ा भी अगर तुम दे सकते हो, ये भी सदका है। वलो भी, वो भी नहीं है तो, वो भी नहीं है हमारे पास तो, मेरे पास खजूर की भी ताकत नहीं है तो, कौल मारूफ, किसी को अच्छा लफ्ज बोलो, किसी को रास्ता दिखा दो, भाई ऐसा जाके ऐसा जाओ, रास्ता पूछ रहा है, कौले मारूफ, अच्छी बात करो, अच्छी गुफ्ता, ये भी सदका है। अच्छा वो भी नहीं है तो, अल्लाह के रसूल ने इसे भी सदका कहा है, अब जो मैं आगे बोलने वाला हूं, मुस्कुराना तो है, चलो ठीक है मुस्कुराओ जी, अपने शर से दूसरे को बचा के रखो, ये भी सदका है, अल्लाह अकबर। किसी को अच्छी बात भी नहीं कर सकते ना, अपनी तकलीफ से दूसरे को बचाओ, जोर से बात करके उसका दिल मत दुखाओ, जी हां, बुला देकर इंतजार मत कराओ, क्या मत कराओ, इंतजार मत कराओ, तकलीफ दे रहे हो ना, तकलीफ दे रहे हो ना, इंतजार में अपनी तकलीफ से दूसरे को बचाओ, यह भी सदका है, और इस सदके से फितने अल्लाह ताला धोते रहता है, अल्लाह अकबर। घर के फितने, माल के फितने,
जब पड़ोसी के फितने अल्लाह साफ करते रहता है। तीसरी चीज ये जरूर करो इंशाअल्लाह, इसकी कमी पेश आ रही है आज, अल अमरु बिल मारूफ व नहयु अनिल मुनकर, बुराई देखो तो कोशिश करो अपनी ताकत के मुताबिक रोकने की, और अगर भलाई देखो तो भलाई का हुक्म दो, बुराई से रोको इंशाअल्लाह ताला। ये तीन चीजें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है, ये धो देती हैं। अब हजरत उमर का जवाब सुनो, इन्होंने सवाल किया, हजरत उमर ने सवाल किया, हुज़ैफा रज़ी अल्लाह अन्हु ने जवाब दिया, قال ليست هذه, मैं ये नहीं चाहता हूं, ये मेरा, मैं मेरे सवाल का ये मतलब नहीं है, ليست هذه, मैं ये नहीं पूछ रहा हूं, तुम जो जवाब दे रहे हो वो जवाब मेरा नहीं है, मैं जो पूछ रहा हूं वो ये है, ولكن التي تموج كموج البحر, मैं उस फितने के बारे में पूछ रहा हूं जो समंदर की मौजों की तरह आते हैं। रवाहुल बुखारी व मुस्लिम, इमाम बुखारी ने भी इस हदीस को रिवायत किया और इमाम मुस्लिम ने भी रिवायत किया। कैसे कहते हैं हजरत उमर ने क्या कहा, फितने कैसे आएंगे, कैसे आएंगे फितने मुसलमानों पर, उनके जमाने में, हजरत उमर के जमाने में, मजाल किसी की, दुनिया के दो सुपर पावर को जिस शख्स ने राउंड दिया, खैसर को भी फतह कर लिया और किसरा को भी फतह, एक टाइम पे दोनों को फतह किया हजरत उमर ने, मामूली शख्सियत नहीं है, 10 साल का अल्लाह ने मौका दिया, दुनिया के एक बड़े हिस्से को हजरत उमर ने फतह कर लिया, एक तरफ कैसर फतह हो गया, एक तरफ किसरा, दोनों हजरत उमर के जमाने में फतह हुए। वो आदमी बोल रहा है रजी अल्लाह अन फितने, वो फितरों के बारे में मैं पूछ रहा हूं जो आएंगे मौजे बहर की तरह। सुभान अल्लाह, आज हमें क्या कहना चाहिए, आज क्या कहेंगे, वो जमाने में अगर वो पूछ रहे हैं। अहादीस बहुत ज्यादा हैं फितनों के बारे में, मैंने सारी हदीसें नोट नहीं की हैं, दो और अच्छी हदीसें हैं, एक सही मुस्लिम के अंदर है, एक बुखारी और मुस्लिम दोनों में है, ये दो अहादीस आप भाइयों के हवाले करता हूं, और अल्लाह से दुआ करेंगे अल्लाह तबारक व ताला इस दौर में हमको जो दूसरी हदीस में कहूंगा इंशाअल्लाह उसमें अल्लाह ताला हमें एक दिल, नबी ने कहा है, क्या कहा है, एक दिल, कैसे भी फितने आ जाए, जब तक आसमान बाकी है, जब तक जमीन बाकी है, उस दिल पर कोई फितना असर नहीं करेगा, वह दीन पर साबित कदम रहेगा। क्या कहा नबी ने, क्या कहा रसूलुल्लाह ने, रसूलुल्लाह के अल्फाज कैसे हैं, मा दामत इस्समावात वल अर्ज, आसमान और जमीन जब तक बाकी है, एक ऐसा दिल है, दुनिया का कोई फितना इंशाअल्लाह वो दिल पे असर नहीं करेगा, वो दीन पर साबित कदम रहेगा। अल्लाह से दुआ करो अल्लाह तबारक व ताला वो दिल मेरा और आपका बनाए, इतना तो कर सकते ना इंशाअल्लाह जी, शुबहात के फितनों से भी बचाए, शहवात के फितनों से भी बचाए, दो लफ्ज उलमा बार बार जिक्र करते हैं, एक शुबहात और एक शहवात, शुबहात उसका उर्दू में तर्जमा करेंगे तो डाउट्स, डाउट दीन के बारे में डाउट, अल्लाह के बारे में डाउट, रसूल के बारे में डाउट, किताबुल्लाह के बारे में डाउट, कुरान के बारे में डाउट, ये डाउट के फितने आएंगे। अल्लाहु अकबर, अब देख रहा हूं मैं खास तौर से जब से इंटरनेट आम हुआ है, इंटरनेट आम हुआ है, टेली कम्युनिकेशन एकदम आम हो गई है, ये फितने ज्यादा हो रहे हैं, पढ़ने वाले बच्चों में और ज्यादा हैं ये फितने, इसलिए कि यूट्यूब को बहुत देखते हैं, मां बाप को उतना नहीं देखते, अपनी सगी बीवी को और अपने बच्चे को उतना नहीं देखता जितना आदमी फेसबुक, यूट्यूब और जितने बुक्स हैं उनको देखता है, इसलिए वहां से फितने आते हैं। मैं बोल रहा हूं सही गलत है, मैं बोल रहा हूं सही गलत है, अरे गवाही दो जी, अल्लाह के घर में बैठे हो जी, मैं जो बोल रहा हूं सही गलत है, जुमा का खुतबा दे के नीचे उतरता हूं, एक आदमी मुझे पूछता है कुरान मजीद के बारे में कि कब लिखा गया कुरान, क्या है कुरान, किसने लिखा, कब ये कहां से आ रहे हैं, कोई ना कोई फितना शुबहात, और इसका इलाज क्या है जानते हैं, शुबहात का इलाज क्या है, कैसा इसका इलाज करें, इसका इलाज एक ही है, इल्म नाफे, क्या इलाज है, इल्म ही एक ऐसी चीज है जो डाउट्स को दूर करती है। अल्लाहु अकबर, इल्म है, इल्म हासिल करो, ऐसे सैकड़ों फितने आएंगे तो आप जवाब दे पाओगे, अपना ईमान बचा पाओगे इंशाअल्लाह ताला, ठीक है, ठीक है। दूसरा फितना है शहवत का, जहन्नम को शहवत से घेरा गया, दिल घसीटता है, गाना सुनने के लिए दिल करता है, फिल्में देखने के लिए दिल करता है, नमाज में उतना मन नहीं लगता जितना मैचों में लगता है, किसमें, किसमें लगता है, मुस्कुरा रहे हैं आप लोग, किसमें लगता है,
मैचों में लगता है, 6 घंटे हम बैठ के देख सकते हैं। खुदबात में ये शहवत है, हमें खींचती है, हमें घसीटती है उसकी तरफ। और इसका इलाज क्या है? क्या है इसका इलाज? शुभहात का इलाज तो इल्म है, शहवत का इलाज क्या है? बोले बोले भाई, ये जुमा का खुतबा तो नहीं है ना? ठीक है, आवाज जरा ज्यादा है भाई, मैं जरा ऊंचा ही बोलता हूं, इसमें माइक भी इतना नजदीक रखे हैं, आवाज भी माशाल्लाह मस्जिद की जबरदस्त है। या तो माइक को मुझसे दूर करो या तो आवाज को कम करो जी। इतने लोगों के लिए तो मेरे ख्याल में माइक की भी जरूरत नहीं है। मैं इसको नीचे कर दूं, इजाजत है मुझे? चलो चलो, बैठ जाओ भाई, बस हाँ, ये ठीक है, बस काफी। औरतें भी हैं क्या? ठीक है, वो तो बड़ा है एकदम। चलो चलो, फिर छोड़ेंगे नहीं मुझे जी। इसका इलाज क्या है? शहवत का, निकाह करके भी आदमी उसमें मुब्तिला होता है जी। इसका इलाज अमले साले है। क्या है, क्या है इलाज इसका? आप जितना अमले साले करोगे शहवत से उतनी दूर रहोगे आप। सुभान अल्लाह, नमाज फर्ज पढ़े ना, सुन्नतें भी पढ़ो। क्यों नहीं पढ़ते? ऐसा लगता है कि हम पे सुन्नतें हैं ही नहीं। नमाज फर्ज पढ़ने के बाद आते हो, गाड़ी स्टार्ट करके कहां से आ रहे हो, माशाल्लाह एहतिमाम करके मस्जिद में पहुंच रहे हो, तो फिर सुन्नतें क्यों नहीं पढ़ते? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक सहाबी सवाल कर रहे हैं, रात में उठ के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वजू का पानी दे रहे हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे कहते हैं, पूछो भी कुछ, मांगना रहा तो मांगो। का मुराफकत का फिल जन्ना, जन्नत में तुम्हारा रिफाकत, तुम्हारी रिफाकत चाहिए। अब गैर अदालिक, ये छोड़कर दूसरा पूछो जी, लाला वही चाहिए। तो अल्लाह के रसूल का जवाब क्या होता है? इन्नी अलैया बिकसरति सुजूद, ज्यादा से ज्यादा सजदे करो, मेरी मदद करो, तुम मेरे साथ जन्नत में रहोगे। अल्लाह अकबर। अमल ज्यादा करो, नमाजें पढ़ो मेरे भाई, सुन्नतें पढ़ो, नफिलें पढ़ो, इंशाल्लाह ये बहुत बड़ी चीज है। अमल सालेह एक जरिया है जिससे आदमी शहवत से बच सकता है। अल्लाह हमें अमल की तौफीक अता फरमाए, और उसमें खासकर नमाज, खासकर नमाज का बहुत बड़ा मकाम है, बहुत बड़ा। मैं तो हमेशा ये कहता हूं, किसी मौलवी की तकरीर में वो तासीर नहीं है, किसी टीचर की टीचिंग में वो तासीर नहीं है, किसी मुदर्रिस के दर्स में वो तासीर नहीं है, जो अल्लाह ने नमाज में रखा है। इसलिए अपने बच्चों को नमाज का पाबंद बनाओ, बच्चे गुनाह छोड़ेंगे इंशाअल्लाह ताला। मेरी बात सुनो गौर से, इन्नस सलात तन्हा अनिल फहशा वल मुनकर। मेरा बच्चा इंटरनेट में क्या देख रहा है? मेरा बच्चा मोबाइल में क्या देख रहा है? मेरा बच्चा किधर गुमराह हो रहा है? कुरान ये कहता है नमाज का पाबंद बनाओ। नमाज से अल्लाह दो चीजें अता करेगा, ये एक फहशा भी छोड़ेगा, मुनकर भी छोड़ेगा, बेहयाई और गुनाह के कामों से बच्चा दूर रहेगा। अल्लाह हमें तौफीक अता फरमाए। और इसमें एक मजे की बात है, कौन सी बात, कौन सी बात? तू जाबा नमाज पढ़ ले, मैं घर में बैठे रहता हूं। वालिद साहब क्या बोलते हैं, अजा होगी देख बच्चा नमाज पढ़ लेगा। जी हाँ, मुझे फुटबॉल मैच प्यारी है, मैं जर्रा जाको आज तक का पता नहीं कौन गोल मार डालता कि, इसलिए मैं यहां बैठा रहता हूं। तो आया तो मैं तुझे रिजल्ट बोलता हूं। ये नहीं है, वामुर अहलक बिस्सलाह, वामुर अहलक बिस्सलाह वस्तबिर अलैहा। अपने घर वालों को नमाज का हुक्म दो। याद रखो, कभी भी आप फजर में उठ के अकेले नमाज को आ रहे हो, आपके लिए दुरुस्त नहीं है, आपके लिए दुरुस्त नहीं है। जब तक घर वाले नहीं उठेंगे, अल्लाह आपसे पूछेगा। छोड़ो मत घर वालों को, रात में मेरा बच्चा 12 बजे नहीं नहीं उठाओ सुबह में। वामुर अहलक बिस्सला, ये अल्लाह का कलाम है। अपने घर वालों को हुक्म दो नमाज का, नहीं उठते हैं चेहरे पे पानी मारो, बच्चा नहीं उठता है मारो उसे, नबी ने कहा है। 10 साल का हो जाए नमाज छोड़े तो पिटाई करो, मगर छोड़ो नहीं। अल्लाह अकबर, कैसा हुक्म है, कैसा हुक्म है। पैरों में खून जमा है, बेहोशी का आलम है, उस वक्त भी नबी ने कभी किसी के लिए बद्दुआ नहीं दी है। जी हां, ताइफ का वाकिया बता रहा हूं, बद्दुआ नहीं दी है, दुआ ही दी है। नमाज के मसले में नबी ने बद्दुआ दी, अल्लाह इनके घरों को आग से भरे, मेरी नमाज असर इन्होंने लेट करवा दी। अल्लाह हमें नमाजी बनाए। अमल सालेह, दो तरीके के जो फितने होते हैं, अमल सालेह ये तोड़ है शहवत का, और शुभहात का तोड़ क्या है? शुभहात का तोड़ क्या है बोलो भाई? इल्म नाफे। कौन सा इल्म? हर इल्म नाफे नहीं होता। मैं आपकी दिलचस्पी के लिए बोल रहा हूं इंशाल्लाह। एक शख्स मेरे से सवाल किए,
हजरत आदम और हजरत हवा का निकाह कौन पढ़ा है? कैसे सवालात करते देखो लोग, खामोश मौली साहब बैठे तो कई को इनको खामोश छोड़ना, इनको सुकून से बैठने कई को छोड़ना, कौन तो भी एक आता है क्या तो भी एक सवाल करता है। अच्छा सवाल है, हम लोगों को इल्म है, जरूर जवाब देंगे, नहीं है तो मालूम करके जवाब देंगे इंशाल्लाह ताला, ठीक है। लेकिन उल्टे सीधे सवालात मत करो, इसलिए कि ये गुज़िश्ता उम्मतों के बर्बाद होने का सबब है कसरत सवाल, ठीक है। मुझसे एक सवाल किए, किसने निकाह पढ़ाया? मैंने कहा इससे मेरा फायदा क्या है? अल्लाह के रसूल ने पनाह मांगा है उस इल्म से जिस इल्म से नफा ना हो, इसमें मेरा नफा क्या है? सुभान अल्लाह, ये जवाब से मेरा नफा क्या है? 1,00,000 से ज्यादा नबियों में सिर्फ 25 नबियों का नाम कुरान में है, इसलिए कि उससे हमारी जिंदगी का ताल्लुक है। सारे नबियों का नाम आ जाता कुरान में, अल्लाह ने पेश नहीं किया। वही इल्म हमें चाहिए जिससे हमें नफा पहुंचे। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊजु बिका मिन इल्मिन ला यनफा, अल्लाह मुझे वो इल्म ना दे जिससे मुझे फायदा ना हो, अल्लाहु अकबर, बल्कि मुझे वो इल्म दे, अल्लाहुम्मा अनफअनी बिमा अल्लमतनी व अल्लिमनी मा यनफउनी व ज़िदनी इल्मा वल्हम्दुलिल्लाहि अला कुल्ली हाल। अल्लाह जो इल्म दे उससे नफा दे, अल्लाह से यही दुआ करो इंशाल्लाह इंशाल्लाह। इसलिए कि जो लोग नबी के खिलाफ किताबें लिखे हैं ना, उनकी अंग्रेजी हमारे सामने बहुत बड़ी है। दे आर वेल एजुकेटेड, क्या है? दे आर ऑथर्स, दे आर ऑथर्स, कई किताबें लिखे हैं वो लोग। चाहे सलमान रुश्दी का नाम ले लो, चाहे तस्लीमा नसरीन का नाम ले लो, चाहे किसी भी कमबख्त का नाम ले लो, दे आर वेल क्वालिफाइड, मगर वह इल्म नाफे नहीं है, वह इल्म दाल है जिससे वो गुमराह हो रहे हैं, अल्लाह अकबर। इसलिए ऐसा इल्म अल्लाह हमें अता फरमाए जो क्या हो, इल्म नाफे हो। हमारी औलाद के लिए भी अल्लाह ऐसा इल्म अता फरमाए जिससे अल्लाह की पहचान हो, रसूल का तरीका मालूम हो, अल्लाह के करीब जाएं। वो इल्म जो अल्लाह से दूर कर दे वो इल्म नहीं है, वो जिहालत है मेरे भाई, ठीक है, ठीक। वो हदीस सुनेंगे इंशाल्लाह, जमीन व आसमान जब तक रहेंगे कोई भी फितना असर नहीं करेगा, सुनेंगे हदीस। वो है तड़प आपके अंदर वो हदीस सुनने की, सुभान अल्लाह। दो हदीस मैंने नोट की हैं, पहले मैं दूसरी हदीस बोलता हूं जो सही मुस्लिम के अंदर है। قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, अल्लाह के रसूल صلى الله عليه وسلم ने फरमाया, لم يكن نبي قبلي إلا كان حقا عليه أن يدل أمته على خير ما يعلمه لهم وينذرهم شر ما يعلمه لهم, سبحان الله। अल्लाह के रसूल कहते हैं मुझसे पहले जो भी नबी आए उन पर हक था कि वो अपनी उम्मत को वो सारा खैर बताएं जो वो जानते हैं और उस शर से बचाएं जिस शर को वो जानते हैं। हदीस समझ में आई? हदीस समझ में आई भाई? हदीस समझ में आई? जो हदीस मैं पढ़ रहा हूं समझ में आई? मुझे जवाब बोले बोले, अल्लाह जजाए खैर दे आपको। नहीं आई तो बोलिए नहीं आई, सुभान अल्लाह। मुझसे पहले जो भी नबी आए हैं, नबी पर हक था हर नबी पर अपनी उम्मत को वो सारी भलाइयां जो नबी जानते हैं बता दें, कोई छुपा के ना रखें, सुभान अल्लाह। वो सारा शर जो नबी जानते हैं बुरा बुरी चीजें उससे आगाह कर दें, ये नबी पर हक था। समझ में आ गया? अभी सारे नबियों पर हक था, फिर नबी अपना नाम कहते हैं, वह इन उम्मतकुम हादिही जुइला आफियतुहा फी अव्वलिहा। सही मुस्लिम की हदीस है, इस उम्मत की आफियत, आफियत किसे बोलते हैं? आफियत किसको बोलते हैं? आफियत, इस उम्मत की आफियत। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल अफ्वा वल आफिया, जी हां दुआ भी है, नबी ने मांगा है ये आफियत, सुकून, इत्मीनान। जी हां, इस किस्म की जितनी चीजें हो सकती हैं वो सारी आफियत में आती हैं, अल्लाहु अकबर। इस उम्मत की कामयाबी, एक लफ्ज में मैं कहता हूं, इस उम्मत की कामयाबी, इस उम्मत की आफियत, फी अव्वलिहा, अल्लाह ने पहले में रखा है। अगर उम्मत अच्छा होना चाहती है, ऊपर आना चाहती है, कामयाब होना चाहती है, पहली सदी को देखो, उनके तरीके पर चलो, तुम कामयाब हो जाओगे, सुभान अल्लाह। समझ में आई हदीस? फी अव्वलिहा वसयुसीबु आखिरहा, आखिरी उम्मत का जो आखिरी हिस्सा है, लास्ट में जो लोग आएंगे, ऐसी ऐसी चीजें वो उनको मिलेंगी, बला ऐसी परेशानियां आएंगी, वो उमूर ऐसे मसले आएंगे, तुम किरू रहा, जिसे तुम लोग देखोगे सहाबा को तुम उसका इंकार करोगे, तजीउल फितना, ऐसे फितने आएंगे आखिरी आखिरी में,
यरक्किकु बादुहा बादा, एक से एक बड़ा होगा, एक से एक बड़ा होगा, सुभान अल्लाह। व तजीउल फितना, फितने ऐसे आएंगे, फयकूलुल मोमिन, मोमिन कहेगा हाजिही हाजी, अब मैं खत्म हो गया, इसका मैं मुकाबला नहीं कर पाऊंगा, इस फितने में मेरी हलाकत हो जाएगी, ऐसा मोमिन बोलेगा। दौर है ये दौर है, ये दौर है या और भी खराब आने वाला है? ये दौर है, ये हदीस के मुताबिक है नहीं है भाई? चलें आगे बढ़ते हैं। फमन अहब्बा, आप मेरे लिए दुआ करो, मैं आपके लिए दुआ करता हूं। रसूलुल्लाह कहते हैं जो चाहता है, जो मुसलमान चाहता है, जन्ना, उसे आग से बचा लिया जाए और उसका दाखिला जन्नत में हो जाए। जो मुसलमान यह चाहता है कि उसे आग से बचा लिया जाए और जन्नत में दाखिला दे दिया जाए, मैं और आप चाहते नहीं चाहते जी? अल्लाह मुझे ये अता फरमाए, अल्लाह आप भाइयों को ये अता फरमाए। रसूलुल्लाह कहते हैं ये काम करो, अल्लाह ये अता करेगा, अल्लाह जहन्नम से बचाएगा, अल्लाह जन्नत में दाखिला अता फरमाएगा। फलतती ही मनीयतहु, जब उसकी मौत आए, मौत के वक्त वो ऐसा रहे, कैसा रहे? फलतती ही मनीयतहु, उसकी मौत उसके पास आए, वह हुआ मोमिन बिल्लाह वल यौमिल आखिर, उसका ईमान अल्लाह पर और यौम आखिरत पर मजबूत रहे। अगर जन्नत चाहिए और जहन्नम से आजादी चाहिए, यह पहली चीज है। मौत के वक्त क्या रहे? मौत के वक्त अल्लाह पर और यौम आखिरत पर ईमान मजबूत रहे। अल्लाह से दुआ करो अल्लाह मौत के वक्त हमारा ईमान मजबूत रखे, शैतान के बहकावे से अल्लाह बचाए। उस वक्त शैतान आता है, नबी ने एक दुआ सिखाई, मौत के वक्त शैतान आके खड़ा होता है और हमें बहकाने की कोशिश करता है। फलतती ही मनीयतहु, उसकी मौत ऐसी हालत में आए, उसका ईमान अल्लाह पर यौम आखिरत पर रहे, अल्लाह मुझे और आपको ऐसा बनाए। उसके बाद का लफ्ज अल्लाहु अकबर, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं वलियाति इलन्नस अल्लजी युहिब्बु अन युता इलैक। यह हदीस का मैं तर्जुमा करूंगा, यह हदीस सही मुस्लिम में है, आखिरी टुकड़े का। कौन इस पर अमल करेगा? आखिरी जो बात मैं बोल रहा हूं, लोगों के साथ ऐसा सुलूक करो, लोगों के साथ ऐसा सुलूक करो जैसा सुलूक तुम अपने साथ चाहते हो, तो जन्नत मिलेगी और जहन्नम से आजादी मिलेगी। अगर तुम्हें जहन्नम से आजादी चाहिए, अगर तुम्हें जन्नत में दाखिला चाहिए, तो तुम वो काम करो, लोगों से वैसा मामला करो जैसा तुम चाहते हो कि तुम्हारे साथ किया जाए। भाई समझ में आया लफ्ज ये? कोई मुझसे जोर से बात ना करे, मुझे तकलीफ होती, मैं भी नहीं बात करूं दूसरे को। मुझे कोई इज्जत दे, मैं दूसरों को इज्जत दूं? जो मैं चाहता हूं कि मेरे साथ किया जाए, वही मैं दूसरों के साथ करूं? कितना बड़ा लफ्ज नबी कह रहे हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो उसे अल्लाह जन्नत अता फरमाएगा, अल्लाह जहन्नम से आजादी अता फरमाएगा। हदीस लंबी है, इसमें फितनों के बारे में कहा गया है, ऐसे फितने आएंगे जिसमें मोमिन ये समझेगा उसकी हलाकत। अब वो हदीस सुनिएगा इंशाअल्लाह ताला जी। अगर मुझे कोई गिलास अगर मिले तो मैं हदीस गिलास को सामने रखकर समझाऊंगा इंशाअल्लाह। है मस्जिद में कोई गिलास? पानी पीने का कोई गिलास है? इसलिए कि हदीस में गिलास है, हदीस के अंदर गिलास का लफ्ज है, इसलिए मैं गिलास अगर मुझे मिल जाए, मैं हदीस पढ़कर वो लफ्ज दिखाऊंगा आपको इंशाअल्लाह ताला। बस शायद शेख आ जाएंगे अभी, अबू रिजवान मोहम्मदी साहब, और मैं ये हदीस के साथ हो सकता है अपने इस दर्स को मैं इंशाअल्लाह खत्म कर लूं। कितने बजे अजान है? अजान 8:15 बजे है, ठीक है। सही बुखारी और मुस्लिम, जजाकल्ला खैर, सही बुखारी और मुस्लिम दोनों में हदीस है, तुअरदुल फितनतु अलल कुलूब। एक एक लफ्ज गौर से सुनो, कुछ ना लेके जाओ, नहीं ये हदीस लेकर जाओ इंशाल्लाह। फितने दिल पे पेश किए जाते हैं, दिल पर, सुभान अल्लाह। कल हसीर, हसीर की तरह, उदन उदन, एक एक काड़ी, एक काड़ी हसीर से निकालो तो दूसरी आती ना, दूसरी निकालो तो तीसरी, ऐसे एक के बाद फितने आएंगे। فأي قلب أشربها نكت فيه نقطة سوداء, वो फितने से जो दिल मुतासिर हो जाए उसमें काला नुकता डाल दिया जाता है। क्या डाल दिया जाता है? काला नुकता डाल दिया जाता है। وأي قلب أنكرها, और जो दिल फितने कैसे भी आए उसका इंकार करे, उसे आने ना दे, نكت فيه نقطة بيضاء, उसमें भी एक नुकता डाला जाता है, मगर वो सफेद, कैसा सफेद नुकता डाला जाता है। हत्ता तस्वीर आला कलबईन, अल्लाह के रसूल कहते हैं बुखारी में मुस्लिम में दोनों में है हदीसें, दो दिल हो जाते हैं जब फितने आते हैं तो। दिल कितने होते हैं?
दो किस्म के दिल होते हैं, हत्ते तस्वीर अला कलबैन अला अबयद मिसल सफा, पहला दिल वो है जो सफेद हो, कैसा हो, सफेद हो, मिसल सफा, सफा की तरह हो, फला तदुर्रुहु फितना, दुनिया का कोई फितना उस दिल को तकलीफ नहीं पहुंचा पाएगा, असर नहीं करेगा, मा दामत इस्समावात वल अर्ज, जब तक कि आसमान और जमीन बाकी रहे। सुभान अल्लाह, अल्लाह से दुआ कर लेंगे यहां ठहर कर, अल्लाह ये फितनों के दौर में मेरे और आपके और सारी उम्मत के दिल को अल्लाह ऐसा बनाए, अल्लाह से दुआ करो। हैं फितने, हैं आ रहे हैं हमारे पास, अल्लाह हमारे दिल को इतना मजबूत कर दे कोई फितना हमारे दिल पर असरअंदाज ना हो। उसके बाद दूसरा, अल्लाह के रसूल कहते हैं दूसरा जो दिल है वल आखर अस्वत, दूसरा जो दिल फितने को कबूल करता ना वो काला दिल है, कलकूस कोप की तरह, नबी क्या कहते हैं गिलास की तरह, ये कलकूस अरबी जबान में कूस कहते हैं, गिलास की तरह, मजखिया उल्टे गिलास की तरह, कैसा नबी का लफ्ज कैसा है, गिलास भी कैसा है उल्टा है सीधा नहीं, कलकूस मजखिया ला यारिफ मारूफन वला युनकिरु मुनकरन इल्ला मा उशरिबा मिन हवा, रवाहुल बुखारी व मुस्लिम। अच्छे से समझ लो, इसमें कोई चीज अंदर जा सकती है, अगर सीधा रहा तो उम्मीद है कुछ ना कुछ खैर जाएगा इसमें, गिलास को उल्टा कर दें इसके अंदर कुछ जा सकता है, नबी ने ये उल्टे गिलास की मिसाल दी और कहा कि इसमें कोई खैर अंदर नहीं जाएगा, कोई कुरान की आयत, कोई हदीस, कोई बयान ऐसे दिल के ऊपर असरअंदाज नहीं करेगा, इसलिए कि ये दिल ही उल्टा हो गया है जैसे उल्टे गिलास की तरह। सुभान अल्लाह, समझ में आया, समझ में आया भाई, ये मिसाल है नबी की, कलकूजी मचखिया ला यारिफ मारूफ, कोई मारूफ नहीं पहचानेगा वो दिल, वला युनकिरु मुनकर, कौन सा हलाल है हराम क्या है, मारूफ क्या है मुनकर क्या है, वो एक ही बात मानेगा। अल्लाहु अकबर, आज टीवी में बैठ के कभी कभी किसी का इंटरव्यू मैं देखता हूं, इल्ला मा उशरिबा मिन हवा, उसका दिल जो बोलेगा, उसकी ख्वाहिश जो बोलेगी, अंदर की जो नफसानी ख्वाहिशात, उसी पर वो अमल करेगा, ना कुरान पर अमल करेगा ना हदीस पर अमल करेगा। अल्लाह से दुआ करें, अल्लाह तबारक व ताला ऐसे दिल से हमारी हिफाजत फरमाए। मक्के में, मदीने में बड़े बड़े उलमा इकराम दिल को लेकर एक दुआ करते हैं, किसको लेकर, दिल को लेकर दुआ करते हैं, اللهم اني اعوذ بك من قلب لا يخشع, अल्लाह ऐसा दिल उससे मैं तेरी पनाह में आता हूं जो डरता नहीं है, من قلب لا يخشع, अल्लाह ताला ये फितनों के दौर में अल्लाह हमें साबित कदम रखे। अल्लाह हमें मुख्तसर, शेख आ चुके हैं, मुख्तसर दो बातें बोलकर अपनी बात में इंशाल्लाह खत्म करना मुनासिब समझता हूं। ऐसे दौर में अगर कोई नौजवान डटा हुआ है और दीन पर साबित कदम है, माकिल बिन यसार रजी अल्लाह अनहु की हदीस है, सही मुस्लिम के अंदर यह हदीस, वालेकुम अस्सलाम, जज़ाकल्लाह खैर, वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, माकिल बिन यसार रजी अल्लाह अनहु की हदीस है, छोटी सी हदीस है मगर माना बहुत बड़ा है इसका। قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल इबादतु फिल हर्ज, फितनों के दौर में जो इबादत करता है, कहिजरतिन इलैया, रवाहु मुस्लिम, मेरी तरफ हिजरत करने के बराबर उसको सवाब मिलेगा। अल्लाहु अकबर, नबी कहते मेरी तरफ हिजरत करने के बराबर, इसकी शराह जब मैंने देखा, उलमा ने क्या लिखा है, फतेह मक्का से पहले, मक्के की फतह से पहले जिसने नबी की तरफ हिजरत की उसे जितना सवाब, उतना सवाब मिलेगा अगर आदमी इस दौर में डटा रहा। ये सवाब ऐसे ही नहीं दिया जा रहा है, और भी हदीसें हैं, मैंने एक ही हदीस आपको बताने के लिए मैंने नोट की है। अल्लाह हमें डट के रहने की तौफीक अता फरमाए। हर तरीके के फितने हैं, बेहयाई के, बेशर्मी के, और हुकूमती पैमाने पे हर तरीके के हैं, अल्लाह इसमें है, हमें डट के रहने की अल्लाह हमें तौफीक अता फरमाए। खासतौर से मेरे भाइयों, खासतौर से मैं कहूंगा आपके सामने, अल्लाह हमें तौहीद पर जमा रहने की तौफीक अता फरमाए। कैसे, किस पर, किस पर मेरे भाई? अफसोस की बात है, कुछ तो बहुत सारे मुसलमान ऐसे हैं जिनको तौहीद क्या है मालूम ही नहीं है, मालूम नहीं है, और बहुत सारे ऐसे हैं जो तौहीद के साथ शिर्क को मिलाकर यह समझते हैं कि यही तौहीद है। समझे आप मेरी बात? और अल्लाह ने क्या कहा कुरान में, सुनो गौर से, सूरह अनआम की आयत है,
अल्लाह को कौन सा तौहीद चाहिए? अल्लदीना आमनु वलम यलबिसू ईमानहुम बिज़ुल्म उलाइका लहुमुल अमन, अमन वहुम मुहतदून। अमन चाहते हो, अमन चाहते हो तो अल्लाह कह रहा कुरान मजीद में, अल्लदीना आमनु जो ईमान लाए अपने ईमान के साथ कभी शिर्क को मिलाए नहीं, ऐसे ही लोगों को अमन मिलेगा जो तौहीद के साथ कभी शिर्क को नहीं मिलाते, खालिस तौहीद पर चलते हैं। अल्लाह उन्हीं को इन फितनों में अमन अता फरमाएगा। अल्लाह हमें उस पर अमल की तौफीक अता फरमाए। कुछ वसाइल हैं ये करेंगे तो फितनों के दौर में, उलमा ने लिखा है आपके पास। दर्स देने से पहले मैं एक बड़े आलिम, दुनिया के बहुत बड़े आलिम, उनका दर्स सुनकर मैं आ रहा था। बहुत सारी अच्छी बातें उन्होंने कही, अब्दुर्रज्जाक अलबदर हफिजहुल्ला, उन्होंने इसी मौजू को दौरे फितन में डटे रहने के लिए एक मुसलमान को क्या करना चाहिए, उनके मौजू का नाम है वसाइलुस्सबात अलद्दीन, वसाइलुस्सबात अलद्दीन। वो क्या उसूल हैं, वो क्या असबाब हैं कि इस दौर में हमें अपनाने चाहिए। सुभान अल्लाह, कई असबाब उन्होंने जिक्र किए हैं, मैं सारे नहीं जिक्र करूंगा, सिर्फ नाम गिनाऊंगा तुम्हारे सामने, अल्लाह से दुआ करूंगा। सबसे पहले शेख कहते हैं आदमी को दुआ करना चाहिए, इस दौर में दुआ करनी चाहिए आदमी को। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बादा इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब या मुक़ल्लिबल क़ुलूब। जी हां, दीन पर साबित कदमी के लिए इस दौर में सबसे सख्त जरूरत है दुआ की। आप अल्लाह से दुआ करें इंशाअल्लाह, पहले नंबर पर है। दूसरे नंबर पर उलमाए इकराम का यह मानना है कुरान और हदीस, इस पर डटे रहिए इंशाअल्लाह ताला, ये फितनों के दौर का इलाज है। कुरान और हदीस साबित कदमी अल्लाह ता फरमाता है। मैं दलाइल पे भी नहीं जा रहा हूं, नाम गिनाते जाऊंगा इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह हमें इस पर डटे रहने की तौफीक अता फरमाए। कोई भी मसले में अल्लाह बचाएगा, बचाने का काम अल्लाह का है इंशाअल्लाह ताला। तीसरे नंबर पर उलमा इकराम ने जो फितनों के दौर का इलाज लिखा है, अमले साले। क्या चीज है, क्या चीज है बोलो? बादिरू बिल आमाल फितना ककिताइल लैलिल मुस्लिम। ऐसे फितने जिसमें सुबह में आदमी मोमिन और शाम में काफिर हो जाएगा, वो आने से पहले पहले अमल कर लो। अमल इलाज है फितनों का। अल्लाह हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। जी हां, दुआ है, किताब सुन्नत है, उस पर अमल करना है और अमल के अंदर हमें इंशाअल्लाह आगे बढ़ना है। तीसरी और अहम चीज, अच्छे जो उलमा इकराम हैं, जो जय्यद उलमा इकराम हैं, उनके साथ रहो, उनके दुरूस से मुस्तफीद हो। इस दौर में इससे भी साबित कदमी मिलती है, दलील। इब्ने कय्यिम कह रहे हैं, कौन? इतने बड़े आलिम इब्ने कय्यिम कहते हैं, जब हम देखते थे कि जरा हमारे ईमान में कमजोरी आ रही है, जरा फितनों का हम पे असर हो रहा है, सीधे इब्ने तैमिया के पास चले आते, कुछ दिन वहां रहते, दो तीन दुरूस सुनते, ईमान बढ़ जाता और मजबूत हो जाते और वहां से चले आते। तलाश करो अल्लाह से। मैं दुआ करके बात खत्म करता हूं। अल्लाह हमारे जो जय्यद सही मनहज के उलमा हैं, अल्लाह उनकी हिफाजत फरमाए, अल्लाह उनकी हिफाजत फरमाए। इस वक्त खास तौर से मैं दो तीन उलमा के लिए दुआ करूंगा इंशाअल्लाह। एक उज़ैर शम्स रहिमहुल्ला, क्या नाम बोलो, नाम क्या है? मैं चाहूंगा आप में से हर आदमी थोड़ा पढ़े उनके बारे में, ये कौन आदमी था, ये क्या अल्लाह ने इल्म दिया था। सुभान अल्लाह, शेखुल इस्लाम इब्ने तैमिया की किताबों को जिसने खंगाल डाला, अल्लाह अकबर, अरब जिनकी इज्जत करते थे, अभी करीब में इंतकाल हुआ है। एक अच्छे आलिम थे, बहुत अच्छे आलिम, किताब सुन्नत के। अल्लाह से दुआ करो, अल्लाह अज़्ज़ वजल इंसान होने के नाते उनसे जो गलतियां हुई अल्लाह माफ फरमाए, अल्लाह माफ फरमाए, अल्लाह अज़्ज़ वजल उनकी खिदमात को कबूल फरमाए, अल्लाह जन्नतुल फिरदौस में अल्लाह उन्हें जगह अता फरमाए। उसी तरह एक और आलिम, बहुत हमने उनसे इस्तिफादा किया, खासकर बेंगलोर के लोगों ने, आप नाम जानते हैं, डॉक्टर बोलो, जोर से बोलो, डॉक्टर आर के नूर मोहम्मद रहिमहुल्ला, अल्लाह अज़्ज़ वजल इनकी भी खिदमात को कबूल फरमाए। जो उलमा हमारे पास इस वक्त मौजूद हैं, अल्लाह उन्हें सेहत अता फरमाए, अल्लाह उन्हें सेहत अता फरमाए, अल्लाह और उनको लंबी जिंदगी अता फरमाए, अल्लाह उन्हें इखलास अता फरमाए, अल्लाह उनकी खिदमात को कबूल फरमाए, अल्लाह उनको हमें रोल मॉडल बनाने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व सल्लल्लाहु अला नबी करीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु।